असलमैकम एंड वेलकम टू कुकिंग क्रिएशन आप सबको कुकिंग क्रिएशन की तरफ से बहुत बहुत रमज़ान मुबारक तो आज मैं जो रेसिपी पहली आपके लिए लाई हूँ चिकन एंड स्पेगेटी रोल्स हैं बहुत ही यमी और टेस्टी और बहुत ही कम वक्त में बन जाने वाले हैं इसको बना के अपने फ्रीज़र में एक महीने के लिए आप फ्रीज़ भी कर सकते हैं तो आइए स्टार्ट करते हैं मैंने एक पतीली ले ली है या फ्राइंग पैन ले लिया है जिसमें आप खाना बनाते हैं थोड़ा सा खुला बर्तन होना चाहिए ताकि हर चीज़ अच्छे से कुक हो जाए मैंने इसमें थोड़ा सा दो चम्मच ऑलिव ऑयल ले लिया है डायरेक्ट आपको स्टोव पे ही मिले हैं मैंने कहा रमज़ान का वक्त है तो वक्त की बचत की जाए और साथ साथ ही कुक की जाए चीज़ें इसमें मैंने हरा प्याज का जो प्याज होता है वो लिया है एक हद इसको आप अच्छे से कुक कर लें हमारा अनियन कुक हो जाए हमने इसमें डाल देनी है वन टीस्पून स्पून लहसन की ताकि तो चिकन में से हमारी स्मेल ना आए और जैसे ही इसकी स्मेलिंग खत्म होती है हम इसमें वेजिटेबल्स ऐड करेंगे इस रोज में मैं डाल रही हूँ गाजर और शिमला मिर्च एक एक अदर। ये सारा मटेरियल आपका अगर आप ऑफ एंड ऑन अगर रोज बनाना है तो इस सारे मटेरियल को मैं पूरे रमज़ान के लिए डबल कर लीजिए हमारे और भी बहुत सारी रोज़ रोज़ नई चीज़ें बनती हैं तो मैं इसको इस मटेरियल को पूरा महीना हमारा आराम से अगर आप एक दिन छोड़ के या दो दिन छोड़ के भी इन रोल्स को बनाएं तो महीना ये रोल्स चल जाते हैं इससे आराम से पंद्रह से बीस या बीस से पच्चीस रोल्स बन जाते हैं डिपेंडिंग ऑन आपने इसमें चिकन कितना ऐड किया है तो मैं इतनी ही लूंगी एक शिमला मिर्च ली है और एक गाजर अब इसको अच्छे से भून लूंगी और जैसे ही ये भून जाएगी हम इसमें ऐड कर देंगे चिकन वेजेज अच्छे से कुक हो चुकी हैं अब मैंने इसमें लिए हैं छोटे साइज के तीन ब्रेस्ट पीस अगर बड़े हैं तो डेढ़ लीजिए छोटे हैं तो तीन लीजिए मैंने इनको बॉईल करके तो ब्लेंडर में ब्लेंड कर लिया है चाहे तो हाथों से रेशा रेशा कर लें अगर आपके पास ब्लेंडर नहीं है ब्लेंड करके मैंने इसको डाल दिया अपने वेजिटेबल्स में इसको बॉईल करते हुए मैंने थोड़ा सा इसमें नमक डाला था ताकि इसमें अच्छा सा टेस्ट आ जाए जो मसाले जाएंगे उसमें मैंने लिए है काली मिर्च वन टी स्पून सफ़ेद मिर्च वन टी स्पून और ज़रूरत या जितना आप नमक पसंद करते हैं मैंने लिए हाफ टी स्पून नमक की मसाले इसमें ऐड कर दीजिए और अच्छे से वेजिटेबल्स को चिकन के साथ मिक्स कर दीजिए बहुत ही मज़े के चिकन स्पैगी ये रोल बनते हैं ज़रूर ट्राई कीजिए मैं आऊँगी रमज़ान में डिफरेंट रेसिपीज़ के साथ आप ज़रूर इन चीज़ों को ट्राई कीजिए इंजॉय कीजिए रमज़ान अपने प्यारों के साथ तो ये देखें वेजिटेबल्स भी अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं इसको आप दो से तीन मिनट कुक कर लीजिए जी जनाब तो चिकन अच्छे से वेजिटेबल्स में कुक हो चुका है कुक तो ऑलरेडी हमने इसको बॉइलिंग स्टेज पे कर लिया था पूरा कुक करके ही निकालना है लेकिन इसमें एक जान हो गए हैं फ्लेवर एक दूसरे के साथ मिक्स हो गए हैं अब सॉसेस में हम इसमें डालेंगे चिली सॉस या कोई भी आपको अगर स्पाइसी खाना है तो आप इसमें ऐड कीजिए हॉट सॉस मैं इसमें ऐड कर रही हूँ चिली सॉस फॉर अराउंड टू टेबल स्पून और टू ही टेबल स्पून इसमें जाएगा सोया सॉस जो इसमें बहुत ही मज़े का फ्लेवर लेके आता है जी सोया सॉस के बाद हम इसमें ऐड करेंगे अपनी बॉईल की गई स्पैगरीज़ को ये मैंने हाफ पैक लिया है स्पैगरीज का और इसको नमक डाल के बॉईल कर लिया है फुल कुक्ड हैं ये इसमें बिल्कुल कुकिंग की गुंजाइश नहीं है इसलिए अब हम इसको टॉस कर लेंगे चिकन ऑलरेडी वज के साथ कुक हो चुका है अब इसको अच्छे से आप इसको एक दूसरे के साथ टॉस कर लीजिए अच्छा ये सारा मटेरियल को मैंने दो से तीन मिनट कुक कर लिया है इनकी सॉसेस अच्छे से मटेरियल के अंदर मिक्स होकर ड्राई हो चुकी हैं अब इस स्टेज पर आपने क्या करना है कि स्टोव ऑफ करके इस पे कटा हुआ हरा प्याज डाल देना है सबसे पहले हमने डाला इसमें Uh, हरा प्याज का जो अनियन होता है उसके बाद एंड पे आपने उसी की जो ग्रीन पार्ट होता है उसको आपने डाल लेना है एंड पे इसको कुक नहीं करते जस्ट जैसे धनिया और पुदीना होता है इसको भी एंड पर आप स्प्रिंग रोल्स में अपने डाल सकते हैं तो ये हमारा मटेरियल रेडी हो चुका है और अब हम बनाते हैं इसके रोल्स रोल्स की पटियाँ मैं लूँगी और पट्टियों में फिलिंग ऐड करेंगे फिलिंग ठंडी हो जाए तो हम फिलिंग डाल के और एक बनाएंगे आटे की लई वो भी मैं आपको बनाना सिखाती हूँ उस फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट प्रोसीजर में हमारे साथ बंधे रहें एंड तक वीडियो के देखें ताकि मैं आपको और डिटेल बता सकूं और इजीली बिगनर्स भी अपने घर में इन चिकन स्पेगेटी रोल्स को बना सकें तो रोल का जो मटेरियल है वो ठंडा हो चुका है रोल की पट्टी मैंने ऐसे शीट पे बिछा ली है और अब इस शीट पे मट्टी जो बैटर है हम वो रखेंगे और इस तरफ से और इस तरफ से दोनों तरफ से ऐसे फोल्ड करके हम इसको राउंड जो रोल की शक्ल है वो बनाते जाएंगे और एंड पे मैंने ये बनाई है लई लई बहुत आसान बनाना है टू टेबल स्पून इसमें फ्लाड़ लें और थोड़ा सा पानी इतनी कि इसकी थिक सी पेस्ट बन जाए तो अब हम इसका रोल बना के तो मैं इसकी फ़ाइनल लुक देती हूँ डिस्क्रिप्शन पे लिंक भी सेंड आपको पेस्ट कर दूँगी जिस पे मैंने रोल और समोसा पट्टी को बनाने का मटेरियल को बनाने का और बैटर बनाने का और एंड पे इसकी रैपिंग शीट को रोल करने का तरीका भी आपको मिल जाएगा तो लिंक पर डिस्क्रिप्शन को ज़रूर प्रेस करें और मेरा इसको तरीका बनाने का वहाँ से सीखें अब मैं इसको दिखाती हूँ फ़ाइनल लुक आपको